हाय, मैं हूँ सुरभि। अनुपम आहार में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। यह ड्रिंक हमें हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है और हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाता है और हमें एनर्जी भी देता है। इस समय कोविड के चलते ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि हम हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें और हम अपनी रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाएं, ताकि थोड़ा बहुत सर्दी जुकाम या हल्का सा फीवर हो तो हमें इससे कोई भी ज़्यादा नुकसान ना हो और थोड़े ही प्रयत्न से ये सब कुछ ठीक हो जाए। फ्रेंड्स, ये आयुर्वेदिक ड्रिंक आपको बहुत हेल्प करने वाला है और आप ये ज़्यादा नहीं तो कम से कम हफ्ते में 2 से 3 बार ही इसका इस्तेमाल करें और आधे से 1 कप घर के हर मेंबर को पिलाएं, चाहे वो मेंबर किसी भी उम्र का हो, बच्चे से लेकर बूढ़े तक। ये बहुत फ़ायदा करेगा। इससे पहले यदि फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिए, ताकि मेरी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपने अब तक इंस्टाग्राम पे मेरे पेज अनुपम आहार को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो भी कर दीजिए। तो चलिए, आयुर्वेदिक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी देख लेते हैं। इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाने के लिए यहाँ पे ले रहे हैं कुछ तुलसी के पत्ते, 1 लेमन, लौंग, दालचीनी। फ्रेंड्स, यहाँ पे ध्यान रखिए, अर्जुन की छाल और दालचीनी बिल्कुल एक जैसे दिखाई देते हैं, हमें यहाँ पे दालचीनी का ही इस्तेमाल करना है। काली मिर्च, इलायची, बड़ी इलायची या काली इलायची, अदरक, गुड़। फ्रेंड्स, ये मेज़रमेंट में 2 कप ड्रिंक के हिसाब से बता रही हूँ। अगर आपको ये ड्रिंक ज़्यादा बनाना है तो आप इन सब चीज़ों की क्वांटिटी उस हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। तो चलिए इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाना स्टार्ट करते हैं। अब एक बर्तन में हम 4 कप पानी ले लेते हैं। ये 4 कप पानी ले लिया है। अब इस पानी वाले बर्तन को गैस पे रख दिया है और पानी में पहले बॉईल दिलवा देते हैं। पानी में बॉईल आ गया है। अब इसमें डाल देते हैं तुलसी के पत्ते, अदरक को कूट लिया है, लौंग, काली मिर्च, इलायची, बड़ी इलायची और दालचीनी को भी कूट लिया है। इन सब चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे कम से कम 10 से 12 मिनट तक मीडियम गैस पर बॉईल करवाना होगा, तब तक जब तक कि यह 4 कप पानी उबल कर तकरीबन 2 कप तक न रह जाए। फ्रेंड्स, इस ड्रिंक को उबलते हुए तकरीबन 10 से 12 मिनट हो गए हैं और ये उबल कर लगभग आधा हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं गुड़ को भी पतला पतला काट लिया है। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिए, यहाँ पे शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, हमें यहाँ पे गुड़ का ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि गुड़ में बहुत ज़्यादा आयरन होता है और ये हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, खून की कमी को भी पूरा करता है और सर्दी जुकाम में तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसलिए यहाँ पे हम गुड़ का ही इस्तेमाल करेंगे। गुड़ डालने के बाद इसे 1 मिनट के लिए और बॉईल दिलवा देते हैं ताकि गुड़ मेल्ट हो जाए। अब गुड़ मेल्ट हो गया है तो हम गैस बंद कर देते हैं और इसे 2-3 मिनट थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अब ये ड्रिंक थोड़ा ठंडा हो गया तो इसमें हम डाल देते हैं 1 लेमन का जूस। लेमन का जूस डालने के बाद अब इसे छान लेते हैं। अब इस ड्रिंक को छानते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस ड्रिंक को मैंने छान लिया है और इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, आप इस ड्रिंक को ज़रूर बना के देखिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है और 2-3 बार के इस्तेमाल से ही आपको इसका फ़ायदा दिखाई देगा। और फ्रेंड्स, यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और आप कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये मैजिक ड्रिंक कैसा लगा। जल्दी ही मिलते कोई नई अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।